अभी मैं हूँ करोल बाग में थी बाइक्स की मार्केट थी। उधर की सबसे फेमस शॉप है सरस्वती मोटर्स, तो उधर जा रहे हैं। उधर एक से एक सुपर बाइक्स है, तो चलो आपको दिखाते हैं। फाइनली गाइस वी रीच और प्लेस। तो इधर तो भाई साहब एक से एक बाइकें खड़ी हैं, एक से एक बाइकें। और हमारे जसनीत पाजी वो भी थोड़ा बात कर। तो अभी जसनीत पाजी तो फ्री हो चुके हैं। जसनीत पाजी आपको बताएंगे अपने शोरूम के बारे में। गाइस दिस इज मी जसनीत सिंह फ्रॉम सुपर बाइक्स बाय सरस्वती मोटर्स। जैसा कि आपने मेरी काफ़ी सारी वीडियोस देखी होंगी पहले भी यूट्यूब पे। आज जस भमरा के चैनल पे आप देख रहे हो सुपर बाइक्स बाय सरस्वती मोटर्स को। सारा नया स्टॉक पीछे खड़ा हुआ है, जैसे कि आपको बैकग्राउंड में दिख रहा होगा। इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा नहीं बोलूँगा। इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बाइक की डिटेल्स बताऊँगा आपको कौन सी बाइक अच्छी लगती है नीचे कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलिएगा। एंड मोर ओवर भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले यार सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो। मैं आ गया हूँ तो लाइक तो बनता ही है। एंड मोर ओवर डोंट फॉरगेट टू शेयर दिस वीडियो। पहले शेयर कर दो फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ, फिर वीडियो आगे कंटिन्यू करके देखते रहना। एंड हेडफोन्स पहन लो क्योंकि बाइक्स की आवाज़ होने वाली है ज़बरदस्त। तो भाई आगे हुए हैं भाई। तो हमारे जो भैया हैं भाई बड़ी मुश्किल से फ्री हुए हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक और शेयर तो बनता ही बनता है। भैया की तो कोई इतनी सारी बाइक्स हैं यहाँ पे। भाई एक चीज़ आपसे पूछना चाहता हूँ। एक थोड़ा सा एक पसंद है आपको, इसमें से आपको इतनी सारी बाइक्स हैं, मतलब मैं तो बड़ा एक्साइटेड हूँ आपके इतनी सारी बाइक्स है। तो आपको पर्सनली कौन सी पसंद है इसमें? पर्सनली 2-3 बाइक्स हैं जो इस वीडियो के दौरान अगर आप बने रहोगे तो आपको वो बताता रहूँगा मैं मेरी पर्सनली कौन सी है। अभी बता दूंगा तो मज़ा खत्म हो जाएगा। तो इस वीडियो को फॉरवर्ड मत करना गाइस, पूरी वीडियो देखना। उसके अंदर मेरी 3 बाइक ऐसी हैं जो मेरी दिल को बहुत भाती हैं और मेरे दिल के बहुत करीब हैं। वो 3 बाइक्स कौन सी है वो इस वीडियो के बीच में आपको मैं बताता रहूँगा जैसे जैसे उन बाइक्स का नंबर आता जाएगा। सो स्टे ट्यून गाइस एंड लेट्स स्टार्ट द वीडियो। जैसा आपने अभी देखा, दिस इज योर सुजुकी की हायाबुसा। पूरे मैं कहता हूँ पूरे भारत की, पूरे इंडिया की ये फेवरेट बाइक है। हर किसी के बच्चे के नाम पे है। कौन सी बाइक भी है सुपर बाइक? तो हायाबुसा। तो हायाबुसा आपके सामने है। दिस इज 2010 मॉडल कंडीशन बाइक की आपके सामने है। दिस इज अ वेरी वेल मेंटेन बाइक। लिवर्स लगे हुए हैं आफ्टर मार्केट इसके अंदर, आप देख सकते हो। दीज आर एडजस्टेबल लिवर्स। ये आपके बारेंस लगे हुए हैं। मोर ओवर यू गेट क्रैश गार्ड्स ऑल्सो विद द बाइक। और इसके अंदर पीछे रेस फिट के कस्टम एग्जॉस्ट लगे हुए हैं। दीज आर रेप्लिका एग्जॉस्ट। मैं वीडियो में पहले क्लियर कर देता हूँ, दीज आर नॉट ओरिजिनल बट रेप्लिका एग्जॉस्ट। टाइटेनियम के एग्जॉस्ट है, रेप्लिका है। टायर आप पीछे का देखेंगे ऑलमोस्ट 90% अभी भी टायर इसका बाकी है। बाइक इज डेली रजिस्टर्ड एंड कंडीशन आप लोग देख रहे हो। छोटा मोटा टैंक पैड भी लगा हुआ है। लगभग 14,000 किलोमीटर चल चुकी है बाइक। एज यू कैन सी लगभग 14,000 किलोमीटर चल चुकी है। 13,953 एंड दिस इज वन अमेजिंग बाइक। इस बाइक का जो एक्सपेक्टेड प्राइस है एट आवर शोरूम दैट इज 8.25 लाख, 8.25 लाख रुपए की ये बाइक है, विच इज अगेन नेगोशिएबल। न्यू का जो प्राइस था दैट वाज फॉर नियर अबाउट 20 लाख रुपीस। ये सीबीयू यूनिट है जो स्ट्रेट जापान से इंपोर्ट होकर आता है, एक्सेसरीज वगैरह इंक्लूड करके। दिस थिंग वुड कॉस्ट नियर अबाउट 20 लाख फॉर द न्यू बाइक। अभी वी आर एक्सपेक्टिंग 8.25 लाख। भाई ये वाली जो बाइक है ये जसनीत पाजी के दिल के एकदम करीब है। जैसे कि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में कहा था, 3 ऐसी बाइक्स हैं जो मेरे दिल के बहुत करीब है। उनमें से पहली बाइक आ चुकी है। दिस इज योर डुकाटी डियावल। इसकी चाबी ऐसी है जो मतलब अब इसको हाथ में पकड़ के बस पॉकेट में रखोगे ना, यू विल फील सो गुड। मतलब पाजी मतलब अट्रैक्टिव सी चाबी लग रही है ना, बिल्कुल मतलब एकदम कीलेस एंट्री है जैसे गाड़ियों में होता है। और अगर ये चाबी खुलती भी है तो लगती है सिर्फ टांग खोलने के लिए, बस सिर्फ यहाँ पे। तो पाजी वैसे पाजी स्टार्ट इसकी बैठने चाबी जेब में रहनी चाहिए तब जाके ऑन होगी। चाबी को मैं आपको दिखाता हूँ। दिस इज द फॉब, कीप इट इन योर पॉकेट, स्टे क्लोज टू द बाइक। देखिए छोटा सा बटन है यहाँ पे, आप आके देख सकते हो। ये वैसे यहाँ पे होना चाहिए। दिस इज द बटन, थोड़ा सा उसको नीचे प्रेस करो एंड लुक एट द एनिमेशन। इस बटन को अब देखो, जो स्टार्टिंग सीक्वेंस है, इस बटन को ऊपर करो। दिस इज योर सेल्फ, जो भी इसको क्रैंक करने के लिए होता है। अब इसी बटन को नीचे करोगे वो बाइक बंद हो गई। एंड टू टर्न इट ऑफ जस्ट प्रेस इट एंड लॉक करने के लिए इसको बस यहाँ रखो और इसी बटन को प्रेस एंड होल्ड इट। ये बाइक आपकी लॉक हो गई। इट्स लॉक। यू डोंट हैव टू यूज
any keys whatsoever to start the bike, even to lock the bike and to stop the bike also. तो पाजी ये जो है लंबी राइड के लिए बेस्ट है भाई। लंबी राइड के सबसे कंफर्टेबल बाइक है ये। इस वैसे बाइक के पाजी- अंदर कंफर्ट इतना प्यारा है, आप खुद बैठो। आपकी हाइट अभी देखो, जिनकी हाइट थोड़ी सी, मैं तो 6 फुट का हूँ, जिनकी हाइट कम है उनके भी देखो नीचे पैर पहुंच रहे हैं। बिल्कुल। आप बाइक सीधी करो, आप हैंडल पकड़ के बाइक सीधी भी करोगे तो भी आप comfortable- देखोगे कि हाइट के हिसाब से भैया के पैर आराम से नीचे पहुंच रहे हैं। तो इसका जो कंफर्ट लेवल है वो तो है ही नेक्स्ट लेवल, और पावर तो 1200 सीसी 1198 सीसी का इंजन है। तो दिस इज कंप्लीटली ब्रेथ टेकिंग। यही एक रीजन है कि ये मेरी दिल की बहुत करीब बाइक है। तो नेक्स्ट बाइक वंस अगेन, पहली बारी इसका वीडियो बन रहा है, पहली बारी इसका व्लॉग शूट हो रहा है, तो सिर्फ और सिर्फ आपको मिलेगा जस्ट भमरा के चैनल पे, राइट? यस तो ये पहली बारी वीडियो शूट हो रही है इस बाइक के अंदर। दिस इज द फ्रेश न्यू स्टॉक जो भी मेरे पास आया है। दिस इज योर 2011 मॉडल सुजुकी जिक्सर GSX-R। सबकी फेवरेट बाइक है ये, वन ऑफ द मोस्ट कंफर्टेबल बाइक्स। सुजुकी ब्रांड नेम की मेरे को बताने की जरूरत नहीं है। पीछे इसका बड़ा भाई खड़ा हुआ है, हायाबुसा। एंड द नेक्स्ट इन सुपर स्पोर्ट कैटेगरी इज योर छोटी बहन। GSX। लेकिन ये छोटी बहन है बड़ी खतरनाक। अरे मैंने इसके बारे में बड़ा एक सुना पाजी, इसकी मतलब साउंड जो है एवरीथिंग इज टॉप नॉच। दिस इज अ कह सकते हो इट्स अ ट्रैक रेडी वेपन। और इस बाइक के अंदर इतना सामान लगा हुआ है, इतना सामान लगा हुआ है कि शायद वीडियो 10 मिनट लंबी हो जाएगी, लेकिन इसका सामान खत्म नहीं होगा। तो लेट्स स्टार्ट दिस। मैं आपको सेफ्टी बताना चालू करता हूँ। पहले इसके अंदर लगा हुआ है आगे डबल बबल वाइजर। आपको दूसरा वाइजर भी जीरो ग्रेविटी का साथ में मिलेगा इस बाइक के। मोर ओवर आप देखते हो इसके अंदर लिवर्स लगे हुए हैं आफ्टर मार्केट विद योर लिवर प्रोटेक्शन। ये हैंडल बार ग्रिप भी चेंज है इस बाइक के अंदर। छोटे मोटे यहाँ पे कैप्स लगे हुए हैं, ब्रेक रिजर्वॉयर कैप। नेक्स्ट बाइक इज द Z800। Z800 ये बाइक है, सबकी फेवरेट है, इनकी भी फेवरेट बाइक है। भाई मेरी तो बन चुकी ये मेरे है। पीछे बड़े हुए भैया मेरे को लेनी है। ही इज मैं तो पर्सनली लूंगा। हैविंग अ Benelli 600 ड्रिवन डेली रजिस्टर्ड बाइक। इसकी एक वीडियो में थोड़ा सा मैंने गलत बोल दिया था, मेरी सॉरी फॉर दैट। उसका जो एक्सपेक्टेड प्राइस है दैट इज 6.3 लाख, 6,30,000 में, विच इज नेगोशिएबल। आप आइए, बाइक देखिए, बैठ के बात करेंगे। और 18,000 किलोमीटर चली हुई है गाइस, एंड डेली रजिस्टर्ड बाइक। सारी फीचर्स आपके सामने है। दूसरी चाबी चीज़ वैलिड है। हमारी बाइक सबसे ओरिजिनल होती हैं, सारे रेलिवेंट डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं आपको। कोई फर्जी काम नहीं, कोई ग्रे मार्केट वाला काम चक्कर नहीं है, सब कुछ लीगल है, सारे रेलिवेंट डॉक्यूमेंट्स के साथ, पेपर वर्क के साथ। जैसे कि अभी आपने देखा इस वीडियो के अंदर, मेरा ये वाला शोरूम जो आप पीछे देख रहे हो, ये तो सबने यूट्यूब पे देखा ही हुआ है, और सबसे ज़्यादा फेमस ही मेरी ये स्टॉप है, ये शोरूम है। सो यही पार्किंग के सामने है। लैंडमार्क जो है ये साथ में सिटी इंटरनेशनल होटल है, आप देख सकते हो। और जस्ट पीछे मेरे शोरूम के सामने, कैमरामैन के पीछे आपको पूरी पार्किंग दिख जाएगी, जो हमारी शॉप का लैंडमार्क है। सो ये जो पार्किंग है और ये जो शोरूम है, ये तो एक बार शुरुआत थी। आप लोगों ने इतना प्यार दिया है, तो इसी प्यार के चक्कर में एक और छोटा सा ऑफिस बनाया है। आपके जसमीत सिंह छोटे आपके भाई ने एक छोटा सा और ऑफिस बनाया हुआ है। चलो आज वहाँ चलते हैं। दिस इज ऑल्सो अगेन फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम जो यूट्यूब पे ये चीज़ होने जा रही है। किसी यूट्यूबर ने ये चीज़ कवर नहीं करी है, ये आपको पहली बारी किसी चैनल पे दिखेगी। दैट इज ऑन जस्ट भमरा व्लॉग्स। सो लेट्स गो। आपको दिखाता हूँ मैं अपना फर्स्ट थिंग नया। पाजी, सॉरी मैंने पहले आपको कंग्रेचुलेशन बोलूँगा फॉर अरे। न्यू शॉप। थैंक यू सो मच। तो पाजी के आज नई शॉप में चलेंगे, तो पाजी ने बड़ी सारी चीज़ें दिखा दी हैं, वो आपको कर रहे थे, वहाँ पे आ चुके हैं। बस वो सामने पार्किंग आप देख रहे हो जैसी, यही हमारे एडजस्टिंग शोरूम के साथ वाली गली से अंदर आते ही अभी बस बना है। आज शटर ऊपर हुआ है इसका, इसकी वीडियो आपके सामने है। अभी थोड़ा बहुत काम बाकी है, बट जो स्टॉक है और जो बाइक्स मेरे दिल के करीब है, जैसे मैंने बताया था, वो यहीं पे खड़ी है। सो लेट्स कम ऑन इन। आज आपको दिखाते हैं अंदर बाइक्स। जो दूसरी दुकान थी वहाँ पे हम सारी बाइक्स का एक शोरूम बना देंगे। काफ़ी स्टॉक बढ़ता जा रहा है, तो हमारे को आपकी नीड्स पूरी करने के लिए जगह की, स्पेस की ज़रूरत पड़ती रहती है। तो एक छोटा सा एक वेंचर स्टार्ट करा है, और हमने ऊपर शोरूम ऑफिस बनेगा, जिधर हम आराम से बैठ के वी कैन डू चिट चैट। कस्टमर्स अगर बाइक लेने भी आए तो डिलीवरी से पहले थोड़ा बहुत जो टाइम लगता है, आप आराम से यहाँ पे लाउंज के अंदर बैठ के आराम से वेट कर सकते हो। एयर कंडीशन है, सब कुछ है। मोर ओवर कोशिश रहेगी प्ले स्टेशन भी लगा देंगे, तो आपका टाइम पास हो जाएगा जल्दी। वेरी गुड थिंग पाजी, मतलब टाइम पास करने के लिए प्लेस है। कस्टमर्स के लिए ध्यान रखना कस्टमर पड़ता के लिए है। तो पाजी एक चीज होती है Enjoyment के लिए। एंजॉयमेंट की। कस्टमर एक चीज होती है, भगवान का रूप होता है। एकदम करीब। तो जसमीत भाई बताएंगे बाइक के बारे में। बिल्कुल, ये जो बाइक है गाइस, दिस इज योर कावासाकी Z1000। अभी हमने 800 देखी, मैंने सबको पता ही है। दिस इज योर Z1000, 1000 सीसीज ऑफ
प्योर मैडनेस कह सकते हो. दिस इज वन प्योर एब्सोल्युटली, इसको कहते हैं ना पागल बाइक, ये वैसी चीज है. दिस इज इंसेनली पावरफुल एंड सबसे ज्यादा लाइट वेट है इस कैटेगरी के अंदर. विद ओवर 145 हॉर्सेस दिस बाइक इज टोटल कह सकते हो दिस इज अ बीस्ट इन कार्नेज. इसके अंदर एक्सेसरीज की बात करी जाए तो आगे देख रहे हो आप क्रैश गार्ड्स लगे हुए हैं. मोरओवर गेट दी रेडिएटर गार्ड्स आल्सो, अगर अंदर देखोगे आप. और साथ में द मेन थिंग इन दिस बाइक इज फुल सिस्टम एरो का 4:1 एग्जॉस्ट लगा हुआ है. दिस इज ऑथेंटिक, 100% ऑथेंटिक. 1,35,000 रुपए का ये एग्जॉस्ट है. एरो फुल सिस्टम 4:1. स्टॉक बाइक के अंदर 2 एग्जॉस्ट आते हैं, एक इस तरफ होता है, एक उस तरफ रहता है, जस्ट लाइक सेम इन बूसा. इसके अंदर जो लगा हुआ है दिस इज 4:1 सिंगल साइड, एक ही एग्जॉस्ट लगा हुआ है. इसकी पाइप का आप साइज देखेंगे तो कितना मोटा पाइप है. एक चीज और आपसे पूछना चाहूंगा. हाँ. मेरे जो बाइक में आया, मैं आपसे पूछ ही लेता हूँ. तो मैंने जितनी भी बाइक कावासाकी देखी है उसमें फायर भी निकलती है, तो इसमें फायर भी निकल सकती है? फायर एक्चुअली निकलती है बाइक्स में, बट दैट इज उसको बोलते हैं बैक फायर करना. बाइक बैक फायर करती है जब फ्री फ्लो एग्जॉस्ट रखता है. बट ये जो बाइक है ये स्पेसिफिकली ट्यून्ड है, इसके अंदर बैक फायरिंग नहीं होती है. और एक चीज मैं आपको एड करना चाहूंगा, बैक फायरिंग इज नॉट हेल्दी फॉर योर इंजन गाइस. तो किसी बाइक के अंदर वो जो आग निकलती है, वो जो निकलते हैं पटाखे बजते जो भी कुछ होता है, दैट इज कम्प्लीटली अनहेल्दी फॉर योर बाइक. इसका मतलब ये होता है कि आपका कहीं ना कहीं जो आपका एयर टू फ्यूल रेशियो है वो आउट हो चुका है, या आप तो बाइक आते हैं. इसमें फुल सिस्टम एग्जॉस्ट लगा हुआ है, बट फिर भी इसमें कोई बैक फायर नहीं मिलेगा आपको. देयर विल बी नो पॉपिंग, नो बैक फायर्स, वो आग वाला चक्कर कुछ भी नहीं होगा. प्योर पावर, 145 हॉर्सेस ऑफ प्योर मैडनेस. बात पे व्हीली मारती है बाइक, फर्स्ट गियर, सेकंड गियर, इवन इन थर्ड गियर. इजी व्हीली जिसको कहते हैं, आप रेस दो तो बाइक आराम से आगे से उठ जाती है. तो इतनी पावरफुल बाइक है, यू कैन बुलबुल है ये. बुलबुल का बच्चा है ये. बुलबुल का बच्चा है ये. वो 20-10 मतलब इसमें एक चीज बड़ी सी लगी है, इसका मीटर जो है ना, एग्जैक्टली. मीटर का तो आपको इसका मीटर दिखाता हूँ. वाओ, व्हाट अ ब्यूटीफुल मीटर तो बोलते हैं. देखेंगे ये स्टार्ट हो रहा है 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 नीचे है. So this is something very unique. मैंने कावासाकी में मतलब सुना है कि इनमें कोई सेंसर्स भी होते हैं, कुछ सेंसर्स के इसमें होते हैं बाजी. सारे सेंसर है इसके अंदर. ड्रॉप सेंसर मिलता है आपको, जस्ट इन केस अगर बाइक गिर जाती है हाँ. तो आपकी बाइक जो है इट विल ऑटोमेटिकली शट ऑफ. तो इस वीडियो के अंदर लास्ट बाइक बट नॉट द लीस्ट, मैं फिर कहूंगा नॉट द लीस्ट, लास्ट बाइक जो है, थर्ड बाइक जो मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में कहा था सबसे करीब मेरे दिल के जो है, वो है होंडा की CBR SP Repsol. दिस इज वन ऑफ द मोस्ट अमेजिंग बाइक्स मैंने जो आज तक चलाई है. ये एक चीज नेक्स्ट लेवल चीज कह सकते हो आप इसको. सुपर स्पोर्ट्स कैटेगरी के अंदर दिस बाइक इज अ कंप्लीट मेहम. इसको चलाने का मजा मतलब जबरदस्त है. आई कैन नॉट जस्टिफाई द फीलिंग ऑफ दिस बाइक इन माई वर्ड्स. इसके अंदर आफ्टर मार्केट एक्सेसरीज की अगर बात करी जाए तो काफी सामान लगा हुआ है इस बाइक के अंदर. स्टार्ट करते हैं आगे से. पहले आप देखोगे इसके अंदर लगी हुई है दीज आर LED लाइट्स. एक हाई बीम होती है गाइस, अगर कह रहे हो दूसरी खराब है, खराब नहीं है. दिस इज अ हाई बीम. एग्जैक्टली, वो दूसरी लो बीम में जो जलती रहती है. वैसे पाजी एक चीज है, मैंने ना ये जेवाजी जो बाइक है ना, मैंने एक सॉन्ग में सुनी है. सॉन्ग का नाम तो ले नहीं सकता, बट वो जब आती है ना बाइक, तो जिसमें एक लाइट चल रही होती है, व्हाट ब्यूटीफुल है एकदम. लुक का मतलब एंड है. इसकी लुक्स ले लो, परफॉर्मेंस ले लो, हर चीज मतलब दिस इज ओवरऑल एक पैकेज है ऐसा कि मतलब नेक्स्ट लेवल चीज है. वैसे मैं पाजी एक चीज देख रहा हूँ इसकी, जो ये सारा मेरे को लगा कि ये पहले रैपिंग है, तो आपने मेरे को बताया कि आप ये भी बता दो कि मतलब अपने चैनल में कि ये रैपिंग नहीं है, ये कंपनी की तरफ नहीं है. दिस इज द Repsol edition which comes straight from the company. This is the closest bike to the MotoGP RC 213V जो 213V आती है. That is a V4 engine bike. Marc Marquez 93 जो आगे 93 नंबर लिखा हुआ है, that is of MotoGP rider Marc Marquez. ब्रांड न्यू, बिल्कुल नया टायर है इस बाइक का. पीछे पैडॉक के लिए स्पूल्स लगे हुए हैं. छोटे मोटे टिप्स एंड बिट्स आर एवरीवेयर. इस बाइक के अंदर RNG का आप देख रहे हो, ये भी लगा हुआ है एक छोटा सा बैंड. ये पाजी बड़ा अच्छा लगा मेरे को. बैंड भी एक साथ दिया हुआ एंड एक मैचिंग भी है. बिल्कुल मैचिंग है. बंदा ऑरेंज कलर की जैकेट मैच करेगा, जो पहनेगा तो बैंड भी साथ में पहनेगा. The expected price for this bike is 13.75 lakhs, which is again negotiable. New bike cost over 21 lakhs, excluding the accessories. एक्सेसरीज की बात करी जाए तो इसके अंदर लगभग 1.5 से 15 लाख रुपए का सामान लगा हुआ है. तो लगभग 22-22.5 लाख रुपए की बाइक आपको मिल रही है. 13.7. रेडी? रेडी, लेट्स गो.
बाजी ये तो तोड़ डाला बाजी ये तो आग लगा दी हैंड है बाजी हैंड है ये तो भाई हैंड है जमीन भाई जमीन है आधी पूरी जमीन का मैंने भाई डर लग रहा है छत ना गिर जाए दादा बाजी नेक्स्ट लेवल भाई ये आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आज की वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक कर दो, शेयर कर दो, कमेंट कर दो। तो उधर क्या करना है? तो भाई घंटा दबा दो बाजी। आज बाजी को स्पेशल हमने आज भाई खड़े धूप में खड़े होके पाजी को फ्री किया और हमने सारी वीडियो बनाई। भाई पाजी को बड़े बिजी पसंद है तो भाई पाजी की हो जाता हूँ बस भाई मैं ये कहता हूँ कि पाजी के बाद जरूर आओ। भाई मैंने पर्सनली सारी देखी है। यहाँ तक मैंने जितनी भी सारी बाइक देखी है सारी टिप टॉप है। मेरा ऐसे कहते हैं ना कि बंदा ऐसे है बिल्कुल वैसी बाइक समझ लो हमारे ऐसा बाइक जैसे है लेकिन मैं ऐसा हूँ यार, मैं नहीं चुपके रहता नहीं हूँ। नहीं आप मैं- पाजी आप इतनी लंबे हो हमको डर लगता है कि आप हमें उठा ना लो। So guys, this was today's video. This is me Jasmeet Singh from Super Bikes by Saraswati Motors. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। नीचे अपने कमेंट्स करना मत भूलिएगा। इस वीडियो को शेयर करो, भाइयों के चैनल को सब्सक्राइब करो यार, ये बहुत मेहनत करते हैं। गगन भाई है हमारा और दूसरा ये जसकिरत। सो इन्होंने काफ़ी मेहनत करी है इस वीडियो को बनाने के लिए। धूप इतनी है, 45 डिग्री टेम्परेचर हो चुका है, फिर भी आपको डिलीवर करने के लिए ये लोग मेहनत कर रहे हैं। घर से बाहर आए हुए हैं आज मेरे साथ, हम पूरे दिन बाहर रहे हैं तो इतनी मेहनत करते हैं। थोड़ा सा आप इनको मोटिवेट करो, इनके चैनल को नया खुला है, चैनल को सब्सक्राइब करो एंड मेक श्योर यू गिव योर पॉजिटिव कमेंट्स। इनको प्यार दो, ढेर सारा रिस्पेक्ट दो। आप जैसे देते रहते हो मुझे भी देते हो हर वीडियो में, मुझे बहुत अच्छा लगता है। थैंक यू सो मच फॉर योर लव एंड इसी तरह से आप मोटिवेट करते रहोगे तो आपके लिए नया कंटेंट हम लाते रहेंगे। एंड दिस वाज टुडेज वीडियो फ्रॉम जसमीत सिंह एट व्लॉग्स, कौन से जस्ट ब्रह्मा व्लॉग्स। सो थैंक यू सो मच। सब्सक्राइब करो, जल्दी से चैनल सब्सक्राइब करो, लाइक करो और शेयर करो एंड कर दो भाई। जसमीत सिंह साइनिंग ऑफ।